और सर ज़बरदस्त किस्म की ऑफ़र है ये, तमाम दोस्त फ़ायदा उठाएं जिसने कुर्बानी के बकरे पलवाने हैं और कुर्बानी के बछिए पलवानी है या बछड़े पलवाने हैं या कट्टे वगैरह कोई भी चीज़ है या बच्चों वाली बकरियां पलवानी है, वो भी रब्ता कर सकते हैं। नंबर आपको शेयर कर देता हूँ। नंबर है मेरा 0311 1285 886 0311 12858886। क्योंकि एकदम जो कुर्बानी का जानवर लेना पड़ता है, हर किसी को 2 लाख 3 लाख का बछिया ख़रीदते हैं, 2-3 लाख की, या बछड़ा ख़रीदते हैं, या कट्टा 1.5-2 लाख रुपए ख़रीदते हैं, या बकरा ख़रीदते हैं लाख रुपए का, 80,000 रुपये का, 90,000 रुपये का, 70,000 रुपये का। क्योंकि ये 50-60-70 के रेंज में जो बकरे आते हैं कुर्बानी के सीज़न में, इनका वज़न होता है ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 kg के दरमियान। ठीक है, इससे ज़्यादा वज़न नहीं होता। तो पलाई का मकसद ये है कि 180 रुपये आपके डेली लगेंगे और आपका जो बकरा तैयार होगा इंशाल्लाह वो 100 kg के लगभग होगा। 80 से 100 kg यानी कि 80 से 100 kg के लगभग उसका वज़न हो जाएगा इंशाल्लाह एक साथ। ये नॉर्मल से एक बकरे की बात हो रही है, जो यानी कि ज़्यादा हाई फाई भी ना हो, एक नॉर्मल दोगली बकरी का बकरा हो या बीतल या नागरा इस तरह। तो और इसी तरह बछड़े की बात है, आप नॉर्मल सा बछड़ा लेके पलवाते हैं, उसका इंशाल्लाह इतना वज़न गेन करेगा वो 1 साल के अंदर, जो कि आप नॉर्मल अगर मंडी से लेने जाएँ तो वो आपको उससे भी यानी कि सस्ता पड़ेगा जी। तो आज है एक ज़बरदस्त किस्म की गुड न्यूज़ है तमाम दोस्तों के लिए। गुड न्यूज़ क्या है, वो ये है कि सिर्फ 180 रुपये में बकरी पालें, सिर्फ 180 रुपये में बकरी पलवाएं और 600 रुपये में जो है वो बछड़ा पलवाएं, बछिए पलवाएं या कट्टा पलवाएं। यानी कि 180 रुपये में बकरी पलवाएं या बकरा पलवाएं और 100 यानी कि 600 रुपये में कट्टा पलवाएँ, बछिया पलवाएँ या बछड़ा पलवाएँ कुर्बानी के लिए। ज़बरदस्त किस्म के ऑफ़र लेकर आया हूँ तमाम दोस्तों के लिए। तो आपको सारी तफसील बताते हुए चलते हैं। तो क्या सूरत हाल है, तो भाई जैसे कि ये बकरी आपको सामने नज़र आ रही है, एक अकेले बकरी अगर होगी तो उसके होंगे 180 रुपये और 2 बच्चों के साथ जो बकरी है उसके वो आप पाल सकते हैं सिर्फ 200 रुपये में। और एक खाली बकरी जो आप पाल सकते हैं वो पाल सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 180 रुपये में। और एक बछड़ा आप पाल सकते हैं कुर्बानी के लिए, बछड़ा कट्टा या बछिया सिर्फ 600 रुपये में। तो कुर्बानी के लिए पूरा साल पलवा सकते हैं। तो जैसे जंतर उगाया हुआ है ये, और साथ में इसके 1-2 किस्म के घास और होते हैं अपने पास, यानी कि अभी तैयार नहीं है, तैयार हो जाएंगे आने वाले चंद दिनों के अंदर अंदर। तकरीबन 266 रुपये डेली की पलाई पड़ती है कराची में। और बछिया या बछड़ा कोई पलवाता है तो उसकी पलाई पड़ती है तकरीबन इस टाइम में तकरीबन कोई 800 रुपये 750 रुपये एक दिन के जाते हैं। तो इधर जो ये ऑफ़र है आपको सिर्फ़ और सिर्फ 600 रुपये बछड़े के हैं एक दिन के, और बकरी के जो है वो है 180 रुपये और बकरे के भी है 180 रुपये, और बच्चों वाली अगर कोई बकरी है तो उसके हैं 200। तो इसी तरह के ज़बरदस्त किस्म की ऑफ़र से फ़ायदा उठाने के लिए मुझसे रब्ता कर सकते हैं। नंबर आपसे शेयर हो चुका है। और इसके अलावा तमाम दोस्तों से गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, वीडियो को लाइक करते जाएं, वीडियो को शेयर करते जाएं, ऑल पे क्लिक करते जाएं घंटी को, ताकि मेरी तमाम वीडियो आने वाली आपको टाइम टू टाइम मिल सके। तो नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।